अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल अलीय्यिल अकबर वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल बशर व शफीइल उम्मती फी यौमिल महशर व अला आलिहि व अस्हाबिहि सुरजुल गुरर अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इहदिना सिरातल मुस्तकीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ा हबीबिहिल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आइए हम और आप अक़ीदत व मोहब्बत के साथ सबसे पहले आकाए नेमत दरियाए रहमत ज़ाते बबरकत अहमद मुख्तार सरवरे लामका सय्याहे लामका बेकसों के कस बेबसों के बस रहमते आलम नूरे मुजस्सम काबे के बदरुद्दुजा तैबा के शम्सुद्दुहा शाफ़िए रोज़े जज़ा दाफ़िए जुमला बला हुजूर अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस बारगाह में बुलंद आवाज़ से सारे लोग दरूद पाक का नजराने अक़ीदत पेश करें। पढ़ें अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह या नबी अल्लाह या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। रसूल और आले रसूल की मोहब्बत में एक मर्तबा और जरा जी लगा करके दरूद पाक पढ़ें। सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह या नबी अल्लाह या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। काबिल मुबारकबाद हैं जनाब मोहतरम इमरान भाई और उनके घर के तमाम लोग जिन्होंने अपनी बहन की शादी के मौके पर इस पाकीज़ा महफिल को सजाया, उलमाए कराम को बुलाया। अल्लाह तबारक व तआला इसको अपनी बारगाह में शर्फ़े क़बूलियत अता फरमाए। आप देख रहे हैं मेरे रसूल पर उलमाए कराम का एक जम्मे गफ़ीर है। खतीब अहले सुन्नत हज़रत मौलाना सज्जाद गज़ाली साहिब क़िबला तशरीफ़ फरमा है। इनका भी बयान आपको समाअत करना है, बहुत अच्छा बोलते हैं। बराबर में शायर इस्लाम बुलबुल बागे मदीना शाहकार तरन्नुम भाई उवैस रजा हुसैनी साहब मदरसतुल नूरानी तशरीफ फरमा है। तय करे इखलास व मोहब्बत हजरत मौलाना इमामुद्दीन हशमती साहब क़िबला को अभी आपने समाअत किया और साथ ही में आपकी मस्जिद के खतीब व इमाम एक बहुत अच्छी शख्सियत, बड़ी बाबरकत शख्सियत, बड़ी अखलाक में आला शख्सियत हजरत अल्लामा फयाज साहब क़िबला, अल्लाह इनको सलामत रखे। ये भी मिंबर रसूल पे तशरीफ फरमा है और आप इनको बारहा समाअत करते रहते हैं। और आप देख रहे हैं मेरी कुर्सी के पीछे डूडा के मस्जिद के खतीब इमाम तशरीफ फरमा है, उनको भी आपको समाअत करना है। फराज भाई को आपने समाअत किया और बहुत सारे लोग हैं, सबको आपको समाअत करना है। थोड़ी देर के लिए आपकी बारगाह में हाजिर हुआ हूँ, बस इंशाअल्लाह थोड़ी सी मुलाकात, फिर इंशाअल्लाह उसके बाद में फिर और कोई बात। मैं ये चाहता हूँ कि थोड़ी देर आप हजरात बड़ी मोहब्बतों के साथ में बड़े अच्छे माहौल में समाअत कर लें। मुझे पता है कि मरीज को अगर ज्यादा दवा दे दी जाए तो फिर वो नुकसान कर जाया करती है। जैसे एक इमाम साहब ने लंबी किरात कर दी, किरात करने के बाद में उन्होंने दुआ मांगी या इलाही रहम फरमा मुस्तफा के वास्ते। पीछे से आवाज आई मौलाना साहब जल्दी खत्म कीजिए खुदा के वास्ते। तो कभी कभी ऐसे हालात भी बन जाते हैं। बहुत अच्छा इंतजाम भाई इमरान ने किया है, अल्लाह सलामत रखे। उलमाए कराम को बुलाया, मौलाना सज्जाद गजाली साहब क़िबला का बेहतरीन बयान आपको समाअत करना है। मैं चाहता ये हूँ कि जितनी भी देर आप हजरात बैठे मुकम्मल बेदारी के साथ में बैठे। ऐसा लगना चाहिए कि नबी के मुकद्दस दीवाने बैठे हुए हैं, आका के चाहने वाले बैठे हुए हैं, आका के मस्ताने बैठे हुए हैं। यकीन अगर आप हजरात बेदार हैं, जज्बा बेदार है, मोहब्बतें बेदार हैं, तो बस दोनों हाथों को उठाएं और मोहब्बत से बोले या रसूल अल्लाह, माशाअल्लाह, और मोहब्बत से बोले या रसूल अल्लाह। अब आप हजरात मुझे सिर्फ एक बात का जवाब दें। ज्ञानपुर के लोग अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अच्छे लोग हैं, बड़े संजीदा लोग हैं। अब मैं आपसे एक सवाल करता हूं, आप ये बताएं ईमान वाले भी हैं, नबी से मोहब्बत करने वाले भी हैं, मगर एक बात का आप जवाब दें, आप हजरात कुर्सी वाले हैं कि आयतल कुर्सी वाले हैं? जोर से बोले, कुर्सी वाले हैं कि आयतल कुर्सी वाले हैं? आयतल कुर्सी वाले हैं ना? तो जो लोग आयतल कुर्सी वाले हैं बस वही दोनों हाथों उठा के बोले सुभान अल्लाह।
और मोहब्बत से बोले या रसूल अल्लाह, अगर यकीनन आयतुल कुर्सी वाले हैं, अगर यकीनन आयतुल कुर्सी वाले हैं, तो मैं चाहता ये हुई जो जगह खाली पड़ी है, ये जो आगे जगह खाली पड़ी है, कुर्सियों को छोड़कर आप रात आगे आ जाएं, ताकि इमरान भाई ने जो ये जलसा सजाया है ये कामयाब हो जाए। माशाल्लाह, अल्लाह आप दोनों को सलामत रखे, आप दोनों को सलामत रखे। माशाल्लाह, बहुत अच्छा लग रहा है, बड़े खूबसूरत लग रहे हैं। अल्लाह आपको सलामत रखे। मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। अब पीछे वाले लोग आगे वाली कुर्सियों पे आ जाएं, पीछे वाले लोग आगे वाली कुर्सियों पे आएं, ताकि एक अच्छा माहौल बन जाए। माशाल्लाह, उलमाए किराम बड़ी दूर से आए हैं। मैं चाहता ये हूँ कि थोड़ी देर आपकी खिदमत करूं और बस फिर अपनी बात को तमाम कर दूं। बस दोनों हाथों उठाएं और मोहब्बत से बोले या रसूल अल्लाह। देखिए, ये हाथ अल्लाह ने नबी के सदके में दिए हैं, इसका ये अकीदा है। ये हाथ अल्लाह ने मदीने वाले मुस्तफा के सदके में दिए हैं। बस वही दोनों हाथों उठा के बोले या रसूल अल्लाह। माशाअल्लाह।